literally wished that Sogani ji should have direct interaction with Pujya Gurudev. With this end in view, they repeatedly suggested him to go to Pujya Gurudev to personally express his deep gratitude towards him. But Sogani ji said, "Please don't bother yourself for me. I won't be able to say anything to him, and I can't fabricate a reason to go to him." Yet, respected Sogani ji had immense heartfelt gratitude and devotion for Pujya Gurudev. His heart-touching pourings came out in letters and conversations from time to time. Some examples are, "Pujya Gurudev is, for me, more than infinite number of Tirthankars. How can I cut open my heart and show in what high esteem I behold Pujya Gurudev in my heart? Truly, Pujya Gurudev is never far from me. Wherever I am, my Gurudev is within me. I look Maharaj Sahib, Pujya Gurudev, only as a pure, static and vibrant embodiment of thyself. Hey Gurudev, only intense devotion to you will cure my sufferings. There is no other cure, this I know for sure. Hey Merciful, take mercy on the intensely pathetic worldly condition of this being who feels burdened even in spiritual surroundings. Take mercy, take mercy. That's the only prayer." Respected Sogani ji shunned fame. His true heart got expressed thus: "I have practiced what Pujya Gurudev has ordained. I do not like it if I get praise or fame in the world. Whether a flower blossoms in a garden or in wilderness, whether you enjoy its fragrance or not, its value lies in itself, irrespective. Whether anyone knows about it or not is immaterial to the soul. Infinite number of people have perpetually engrossed in their self, but nobody knows them even by name today." To describe his first son's marriage as an inauspicious occasion, what attitude was it? Can those who don't have full grasp of depth of true Jain philosophy ever appreciate the astonishing meaning embedded in such expression? In 1964, he happened to attend the 75th birth anniversary of Pujya Gurudev in Dadar, Mumbai, and basked in his holy shadow. Coincidentally, this was to be his last encounter with his savior, because the day after his return to Kolkata from there, that is on 7th June 1964, he left for his heavenly abode following a heart attack. This world is a moving wheel. Every being comes to the stage of the world to play one's part, and once it is over, departs for the abode one deserves. When Pujya Gurudev heard of Sogani ji's demise, he just said this: "Guru kahan ko prapt hui jab deh vilay ki dukhad khabar unke shri mukh se nikle tab sahaj bhav se the udgar aatmarthi ne kiya safal ye durlabh manav janm are dev lok mein janm liya hai nikat bhavya yah jeev kare." This truly wise soul has completed the mission of his life, has gone to heaven, and would attain complete salvation in very near future. तो फंसा हुआ नहीं है, फजूल का मान के बैठा है फंसा हुआ। वो ने ऐसा कहा कि मैं जो पैर छोड़ दूंगा
तो मैं गिर जाऊंगा। मैंने हम पकड़ के पिंजरे में डाल देगा। तो न्याल भाई ने उनको कहा कि भाई देखो, मैं कहता हूँ अभी मर जाओ तो अच्छा है, चलो नहीं मरोगे ने और व्यवहार के अपन पक्ष में आ जाओगे तो फंस जाओ के पिंजरे में सारी ज़िंदगी वगैरह गुलामी में गुलामी में रहना पड़ेगा। इसलिए ऐसा कहा और दृष्टि का विषय जो दिया कि मैं उड़ने की ताकत है, वो ताकत जब उनके ख्याल में आया और पैर छोड़ दिया उड़ गया। 1961 में पिताजी का कुछ बदमाश लोगों ने भ्रमणा से छुरा मारा पेट में और बहुत जख्मी हुए। तुरंत उनको अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टरों को उनके बचने की कोई आस नहीं लगी, फिर भी उन्होंने हम लोगों के आग्रह से जोर देने पर ऑपरेशन किया। डॉक्टर को बिल्कुल ये विश्वास नहीं था कि ये जिएगा, इसलिए वो ऑपरेशन करके चले गए। 2 दिन बाद जब उन्होंने अस्पताल में खोज खबर ली, उनको मालूम हुआ कि वो व्यक्ति जीवित है, तो उनको खुद को आश्चर्य हुआ। ऐसे इतने बड़े प्रसंग से गुजरने के बाद भी पिताजी इसके अधिक चर्चा नहीं करते थे और ऐसा परिवार में ऐसा कहा कहते हुए सुना गया है कि वो एक लौकिक मृत्यु के प्रसंग से बाहर आ पाए हैं। तो इसका एकमात्र कारण गुरुदेव से मिला तत्वबोध है। आफ्टर द पासिंग अवे ऑफ पूज्य सोगानी जी, सम रिस्पेक्टेड लर्नेड फेलो बिलीवर्स हु हैड कम इन क्लोज कॉन्टैक्ट विद हिम thought that if the precious and deeply spiritual letters addressed to fellow believers and compilation of diary notings of his discussion with them during the period 1959 to 1964 were to be published, it will prove to be of immense benefit to society at large. Thus, with the kind blessings of Pujya Gurudev, the material got published in 1967 under the title of Dravya Drishti Prakash, which is a gem in the treasure of Jain spiritual literature. Pujya Sogani ji ka swargvas ke baad mein koi kudrat se koi dhanya ghadi mein Gurudev ne Sogani ji ke akshar deh ko prakashit karne ki इजाद दी। उन दिनों में बम्बई रहता था, ये कार्य भावनगर हो रहा था। वहाँ से मेरे पास ये प्रूफ पढ़ने के लिए आते थे एक हिंदी भाषी होने के कारण। जब मैंने उनका वांछन चालू किया प्रूफ रीडिंग के हिसाब से, तो मेरे तो आज भी वो मैं दृश्य याद करता हूँ तो मैं भाव विवर हो उठता हूँ। उन्होंने मुझे बताया उस अक्षर देह के माध्यम से कि अवलंबन योग्य जगत में कोई है तो दूसरे सारे जगत अनायतन है, एक सिर्फ तुम्हारा आत्मा ही शुद्ध आत्मा ही आयतन है। ये समाज पर सबसे बड़ा जो उनका उपकार है वो ये है कि इस भ्रमित समाज को ये पता नहीं था कि धर्म का प्रारंभ कहाँ से करें, कैसे हो। बाबूजी का ऐसा जीवंत चरित्र और ये अक्षर देह जब पढ़ने में आई तो हम तो निहाल हो गए और हम तो आज भी उनके चिरऋणी हैं। विशिष्टता ये लगी कि उसका प्रारंभ उन्होंने मूर्खता से जो किया, शायद जगत में ऐसे उदाहरण नहीं मिलते कि वो किस जिज्ञासा से, किस जंखना से, किस उत्कंठा से वो आत्मा की शांति खोजते थे। हम लोगों में ये कमी है कि वो साधना चाहते हैं लेकिन साधना की पृष्ठभूमि को साफ सुथ करना नहीं चाहते। पूज्य सोगानी जी हैज इल्यूसिडेटेड हिज ग्रास्प ऑफ फंडामेंटल एंड डीप इश्यूज ऑफ जैन फिलॉसफी इन अमेजिंगली ओरिजिनल, हार्ट टचिंग एंड पावरफुल स्टाइल। फॉर एग्जाम्पल, नथिंग इज फेवरेबल और अनफेवरेबल टू मी इन दिस वर्ल्ड, व्हाइल इमोशन इज मोमेंटरी, एंटिटी ऑफ दाई सेल्फ remains strikingly untouched.
to do is death-like painful. I am a vibrant, solid entity, not a stream of emotions. Thoughts roll on. Vibrant self remains unmoved. Emotions may focus on me, but whom do I need to focus upon? Let emotions and thoughts be in its zone. I remain rested in myself. After an intense and deep deliberation and study of the publication for a few months, Pujya Gurudev got appreciatively convinced of the highly enlightened inner state of and spiritual heights attained by Pujya Soganiji, and he read him as a strong-willed and determined soul. Thereafter, in course of general interaction with close fellow believers, he said, आत्मार्थ की अंतर्दृष्टि का गुरु को विश्वास हुआ आत्मार्थ की अंतर्दृष्टि का गुरु को विश्वास हुआ होकर भाव विभोर गुरु ने मंगल आशीर्वाद दिया सौगानी तो गए स्वर्ग में पुनः मनुज भव पाएंगे मुझसे भी पहले मुक्ति में वे पुरुषार्थी जाएंगे मुझसे भी पहले मुक्ति में वे पुरुषार्थी जाएंगे। जो जो ये बातें समझ में आती हैं तब तब हृदय उनका उनके और गुरुदेव के प्रति अद्भुत और अपूर्व महिमा से छलक उठता है। इस विषय की जानकारी और ऐसे ज्ञानी पुरुषों का समागम मेरे जीवन की एक महती सौगात और उपलब्धि है। दस Pujya Soganiji's life journey is exemplary instance of worldly cycle to total salvation and bliss. He has got firmly implanted as an idol in the heart of every aspirant of spiritual well-being. Gurudev ke paas jaane ke baad unki mahima ka pata chala ke wo tattva gyani the, tattva ko praapt kar chuke. उसको लेके इतनी महिमा आई और अपना सौभाग्य समझते हैं कि हम उनके पुत्र के रूप में इस संसार में आए। उनके व्यक्तित्व के बारे में जितना सुना है उनकी प्रारंभिक भूमिका और तैयारी बहुत ज़्यादा थी। इस मार्ग में आने के पहले ऐसा लगता है जैसे ऑलमोस्ट प्रिपेयर्ड थे इस मार्ग को या इस बोध को ग्रहण करने के लिए। इसलिए जब बहुत अल्प बोध हुआ थोड़ा सा बोध हुआ तो उसका प्रयोग बहुत ज़्यादा चला इमीडिएटली इसका इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा हुआ और इसीलिए फलस्वरूप सम्यक दर्शन प्राप्त किए। मुझे तो इस बात का फख्र है कि मैं उसी आबोहवा में पड़ा बड़ा जहाँ सोगानी जी रहा करते थे। बाबू जी ने सही समझण पर जोर देना और ये बताना कि उसी में भविष्य का सम्यक गर्भित है इसी बात को हर समय ध्यान में रखना ही हम लोगों के सबके लिए उचित है। बाबूजी के साथ 1964 में गुरुदेव के दर्शन हुए वही हर समय हम लोगों को ध्यान में रहता है और उसी समय उनकी धार्मिक रुचि की तरफ हम लोगों को मालूम पड़ा। पूज्य सोगानी जी साहब से प्रत्यक्ष योग दर्शन के रूप में हुआ और एक बार कलकत्ता से बम्बई पूज्य गुरुदेव श्री की 75वीं जन्म जयंती के वक्त ट्रेन में साथ में रहना हुआ। उस वक्त हमारी आयु तो काफ़ी छोटी थी लेकिन एक बात आज भी गूंजती रहती है कि मैं अपरिणामी हूँ। पर जब यह बात याद आती है तब सोगानी जी साहब की चैतन्य प्रतिमा बस वो प्रतिमा की तरह ही सामने झलकती रहती है एवं उनका अधिक परिचय तो सही में देखा जाए तो इस युग में पूज्य सोगानी जी साहब यानी गुरुदेव के सर्वोत्कृष्ट शिष्य रत्न एवं एकावतारी धर्मात्मा जो हम सभी के जीवन के परम आदर्श है। पूज्य गुरुदेव श्री के भावी पुराण के अलौकिक अत्यंत महिमावंत अद्भुत पात्र ऐसे सोगानी जी साहब को हम सभी के कोटि कोटि वंदन। पूज्य गुरुदेव श्री ने सोनगढ़ उपस्थिति में सोगानी जी सोनगढ़ आवेला त्यारे पूज्य गुरुदेव श्री प्रवचन में फरमायो कि ज्ञान ने राग जुदा छे तेनु गोलन
श्री सोगानी जी आखिरा चालता ओके वहली सवारे सम्यक दर्शन लईने ऊभा थया। मने तेमनो परिचय प्रत्यक्ष हतो, तेमने अपरिणामी धून हती, बेटा होय तो जाने प्रतिमा लागे। आवा जे सम्यक दृष्टि पुरुष छे तेमनो प्रत्यक्ष परिचय मने तो खरेखर नथी। श्री लालचंद भाई तेमने सोगानी जी नो खूब ज परिचय हतो। 2018 थी 2020 सुधीनी 3 वर्ष सुधी तेमने सोगानी जी नो घणो ज परिचय रह्यो। अने तेमने जे प्रसंगो अमने वर्णव्या छे ते हूँ अहीं अत्यारे आपनी समक्ष रजू करूँ छूँ। ये दर्शन नान चारित्र का परिणाम जो आत्मा के आश्रय से होता है, ये बात मुझे बहुत खटकती है। आम कहवा पाछड़ एमनो आशय ये हतो के खरेखर पर्याय पोते पर्याय थी निरपेक्ष छे अने ए सत छे, एने कोईनी अपेक्षा खरेखर होती नथी तेवू तेमणे दर्शावी अने आत्मा अकर्ता स्वभावी छे तेवू त्यां सिद्ध कर्युं। बीजू त्याने त्यां ज एमणे ए वात करी के पर्याय मेरा ध्यान करे तो करे, मैं तो ध्रुव हूँ, मैं किसका ध्यान करूँ। आ वात सांभळता ज श्री लालचंद भाई एम कहता के मने एम थयुं के आ पुरुष तो खरेखर एक अवतारी पुरुष लागे छे। हूँ 12 वर्षनो हतो त्यारे मारा सौभाग्य हता के पूज्य नियालचंद भाई सोगानी जी नो परिचय थयो। पहली वक्त ज्यारे ए सोनगढ़ आव्या त्यारे मारा दादी जे जूना मकान में रहता था त्यां एमनो निवास स्थान हतुं अने तेथी आ परिचय थयो। मारा दादी ने खूब ज नवाई लागी एटले मारा पिताजी डॉक्टर नवरंगभाई ने एमणे वात करी के कोई एक एवी व्यक्ति कलकत्ताथी आवी छे के जे कलाकोना कलाको सुधी आखी रात सुधी ध्यान में बेसी शके छे अने खावा पीवानु एमने कई भान न होय, बीजी कोई ज खबर न होय, पण ध्यानमांथी एक बहार न निकले एवी व्यक्ति आवी छे। तेथी मारा पिताजीने पण इच्छा थई कि